ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ ਜੀ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਗੱਡੀ ਦਾ ਮਿਸਫਾਇਰ ਡਾਟਾ ਕਿਵੇਂ ਚੈੱਕ ਕਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਕੈਨ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਣੇ ਲਾਂਚ ਸਕੈਨਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਉਸ ਨੂੰ ਜਾਂਚਾਂਗੇ ਕਿ 8 ਸਿਲੰਡਰ ਗੱਡੀ ਉਸ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਮਿਸਫਾਇਰ ਡਾਟਾ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਕਿਹੜਾ ਸਿਲੰਡਰ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਆਓ ਚੈੱਕ। इधर आ कभी कोई काम नहीं भी कर सकता। इधर आ वेख, अगर 8 सिलेंडर गड्डी है, कला कला सिलेंडर चैक करना वे मिसफायर किहड़ा सिलेंडर दे विच किहड़ा सिलेंडर चल रहा है किहड़ा सिलेंडर नहीं चल रहा, किवें चैक करना है। जिस तरह आपने स्कैनर नूं ओपन करना वे अगे आ जाना उन्हें रीड फॉल्ट कोड, मॉडल इन्फॉर्मेशन, क्लीयर फॉल्ट कोड, रीड डाटा स्ट्रीम, एक्चुएशन टेस्ट, ये जाना मैं तो ये जान तो बाद यह आ रहा मिसफायर ग्राफिक्स मुख्तलिफ लिखे आता है। इतने किसी दे खाली मिसफायर आएगा या किसी दे सिलेंडर बैलेंसिंग का आएगा, इस तरह के कोई ऑप्शन आएंगे। लेकिन तू जिम स्टाफ हुए तू जाना है अगे डिटेल आ गई है कले कले सिलेंडर की। हम तू इसनों सिलेक्ट कर लिया सारे 8 सिलेंडर 8 के 8 सिलेक्ट कर। इंजन लोड भी वेख लिया, इंजन स्पीड का कर लिया, साइकिल ऑफ मिसफायर डाटा भी कर लिया, टोटल कर लिया। उस तो बाद साइकिल ऑफ मिसफायर डाटा जोड़ा है 44-48 आ रहा है, सही है। तो बाकी जोड़ा है इंजन लोड जो 25 आ रहा है। इंजन की RPM की स्पीड जी वो आ रही है 600 500 600 के तकरीबन सेंटर, 554 90 तो लैके 600 के। बाकी मिसफायर कोई नहीं है ये किसी भी इजी तरीका चेक करने का, सही है, समझ आई सही। तो इन्हों मजीद चेक करने इतने तुम वेख सकते हो कि अगर मिसफायर होएगा तो लीक ऊपर चले जाएगी, मिसफायर नहीं है 0 के बिल्कुल लेवल पर जा रही है। इंजन का साइकिल है यानी किमें वो काम कर रहा है। बाकी जी ये साड़ी अज की वीडियो सी, अज का साड़ी वीडियो कंप्लीट। बाकी मजीद ऐसिया इनफॉर्मेशन वीडियो वेखण लई साडे चैनल नूं तुसीं फॉलो भी करो, सबसक्राइब करो, लाइक करो। इंशाअल्लाह मजीद ऐसिया वीडियो तुहाडे लई असीं इस अपने चैनल पर लैके आवांगे।